क्या ये ट्रेन में मिलने वाली चाय वैल्यू टू वर्थ है? आज मैं जा रहा हूँ कराची। क्यों जा रहा हूँ ये बाद में बताऊंगा। तो सबसे पहले अपनी ट्रेन का वेट करने के बाद आखिरकार अपना सफर स्टार्ट कर दिया और इतनी देर में काफी अंधेरा हो गया। अब सुबह होते ही खाने पीने की चीजें बेचने वाले काफी आ रहे थे, तो मैंने भी डिसाइड किया क्यों ना ट्रेन में मिलने वाली चाय ट्राई की जाए। सबसे पहले भैया ने एक कप में टी पैक डाला, फिर काफी मिकदार में गर्म पानी भी डाल दिया और फिर डाला थोड़ा डब्बे वाला दूध और इस तरह रेडी हो गई हमारी ये स्पेशल चाय। और अगर अब बात की जाए इसकी टेस्ट की, भैया दिस इज नॉट गुड, बट सफर में ये चलेगी। इसकी प्राइस ओनली 60 रुपीज है। और फिर आखिरकार ट्रेन में खुआर होने के बाद हम लोग कराची पहुंच ही गए।